अगर आपको वेदर चेंज होने पर कोल्ड कफ एंड फीवर की प्रॉब्लम होती है और आप चाहते हैं विदाउट मेडिसिन अपने आप को ठीक करना, तो फॉलो करो मेरे 3 टिप्स को। फर्स्ट, आपको स्टीम लेनी है इन अ डे, कभी भी दिन में एक बार नॉर्मल वाटर की, चाहे आप मॉर्निंग में ले सकते हैं चाहे रात के टाइम। सेकेंड, आपको गागल्स करने हैं सेंधे नमक के, दिन में एक बार, चाहे तो आप सुबह उठ के खाली पेट करें या रात को सोते समय करें, क्योंकि 90% इन्फेक्शन गले से ही होते हैं। थर्ड, आपको दिन में एक बार कोई भी हर्ब टी पीनी है, लाइक जिंजर टी या हल्दी टी या अजवाइन टी या लौंग टी। थैंक यू।